जिप कंपास, तो इस ब्रेक पैड डालना है। ब्रेक पैड ख़त्म हो गया है, तो घोड़ी तो लगा दी, हाइट कर दिया है, ब्रेक पे लगा दिया है, तो बढ़िया खोल है। इसका ब्रेक पैड ख़राब और डिस्क पॉलिश करना पड़ेगा। ब्रेक पैड पूरे ख़त्म हो चुके हैं, इसमें नॉइस आ रही है, इससे थोड़ा पॉलिश करवा देंगे। यह है दोस्तों जिप कंपास। ये देख सकते हैं, यहाँ से पूरे पट गए हैं पेड़। ये देख सकते हैं पूरा ख़त्म हो चुका है। ये डिस्क के साथ मेटल घिस रहा है। ये तो लेफ्ट साइड पे ज़्यादा आवाज़ आ रहा था, तो उसको पॉलिश करवा देते हैं। पेड़ कितने के आते हैं वो भी आपको अच्छे से दिखाते हैं। ये देख सकते हैं ये पट गए हैं। इसके क्या हालत है, थोड़ा रफ हो चुका है, जैसे देख सकते हैं ये है कंडीशन की। तो उसको सो दोस्तों इसमें लेट पे जाके इसको कटिंग करवा देते हैं। तो थोड़ी धारे भी आ गई है यहाँ पे, तो हल्का सा पॉलिश करवा देंगे। ये साइड का रफ हो चुका है, ये क्लीन हो जाएगा। और इसका जनरल सर्विस भी करना है। सो दोस्तों इसका जनरल सर्विस करना है तो उसका भी दिखा देते हैं आपको। एयर फिल्टर, एसी फिल्टर, ऑयल कितना लगता है, कौन सा नंबर लगता है, वो भी आपको अच्छे से दिखा देते हैं। और ये राइट साइड का है, तो वो अभी तक खोला नहीं, लेफ्ट साइड का खोला, दोनों साथ में खोल देंगे। पेटी में पाना आप रखे थे क्या? वही लगेगा ना। सो दोस्तों इसमें जनरल सर्विस करना है और ब्रेक पैड ख़त्म हो गया, तो ऑलरेडी मैंने अभी दिखाया है अभी। तो इसमें क्या लगता है, किस तरह का है, सब डिटेल में देंगे। ऑयल कितना है, एयर फिल्टर, एसी फिल्टर कहाँ लगता है, किधर लगता है, वो सब आपको दिखा देते हैं। और ब्रेक पैड चेंज करना है और डिस्क पॉलिश करना है। उसका रफ हो चुका है, पूरा ख़त्म हो चुका है, तो वो हम लोग लेट वर्क में दे देंगे, नया नहीं डालेंगे, वो चल जाएगा। तो भी इसको देखते हैं पूरा खोल के। सो दोस्तों इसमें अभी ये कैलिबर पूरा खोल लेंगे बाहर। उसमें स्टार बॉक्स बना लगता है। कितना नंबर का रवि? 20 होगा। 20 है। इसे अलग नंबर आता है ना। सो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये 20 नंबर है और ये बॉक्स बना है यहाँ पे। जिप कंपास में ये लगता है 20 है ना। तो ये खोल लेते हैं पूरा बाहर और डिस्क बाहर निकाल लेते हैं। चक्का घुमा दो ना भैया। चक्का घुमा। सो दोस्तों उसमें इसको टॉप लगा दिया है। एसी ऑफ कर देते हैं। बोलना हो गया, बंद कर दो। आराम से ला इधर दो।
तो दोस्तों देख सकते हैं ये रफ हो चुका है, पर ज़्यादा नहीं ख़राब हुआ है, हल्का सा ही है। तो इसको पॉलिश करवा देते हैं, नहीं तो फिर ये ऐसे पेड़ डाल लेंगे तो पेड़ ख़राब हो जाएगा। और ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, चल ही जाएगा, हल्का सा ही है। इस साइड पे थोड़ा उतरा हुआ है, यहाँ पे ये धारी बना हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे पॉलिश करवा देंगे तो आ जाएगा। ये राइट साइड का है, ये राइट साइड का खोल देते हैं, लेफ्ट साइड का खोल दिया। 17 नंबर के व्हील बोल्ट हैं। इधर हम देख सकते हैं, इधर में भी अभी फटने वाला है, यहाँ पे नहीं दिख रहा है पर उस साइड में ही था, तो यहाँ तैयारी है, एंडिंग में ही है। उस साइड से ज़्यादा ख़राब हुआ है। घुमा दो। ये बोल्ट बहुत अच्छा ही है, बहुत खराब भी है। ना सब कुछ अच्छा ही होता है। अभी वापस दोस्तों इसका भी अभी पूरा डिश बाहर निकाल देते हैं और लेट में भेज देते हैं। दोस्तों ये है ब्रेक पैड, ये देख सकते हैं, ये पूरा खत्म हो चुका है। दोस्तों इसमें एयर फिल्टर है, ये पेट्रोल वर्जन गाड़ी है तो ये एयर फिल्टर है। यहाँ पे इसका पेट्रोल एयर फिल्टर खोल रहे हैं। તમે સાંજે આવી જાઓ, લેટથી આવી જાઓ, વાંધો પછી આવી જાઓ. અત્યારે તો યાર મારી કોઈ ગાડીનું કામ કરતા कुछ होगा। हाँ जी સ્પાઈડર કેબલ વાળાની है क्या દેખાય છે કઈ વાર કામ ના હોય તો તમારું કામ પહેલા સાહેબ તમને વેટ કરે, તમારું કામ કરી એટલે મતલબ છૂટકી નથી થાય। બરાબર આજે થોડું કામ છે મારી વાત, ચાલો આવો તમે આવો, કઈ વાંધો નહીં, डाल देंगे। तो क्या उससे लेने जरूरी है नहीं और तो भाई देखते हैं इसका एसी फिल्टर। दोस्तों एसी फिल्टर यहाँ पर है, ये देख सकते हैं। इसको खोलना पड़ेगा आप लोगों को, निकलता हूँ भैया, इसको निकाल देते हैं। गुड्डू भाई को फोन करता हूँ क्या दुर्गा देख उधर पीछे तो नहीं ना, नहीं है। इसका काम करना है क्या है वो हमारे लिए पहुंचाना है तो नंबर पे पहुंचा ये हम लिक्विड कंपाउंड बस पे हुआ। हां सीजी नहीं रहे, क्या नाम है सीजी, ये सब उमा में ले जाओ बेटा। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये एसी फिल्टर पूरा खराब है। डिस्कटिंग कहाँ दोगे मैक्स में, मैक्स वाला तो 2 घंटे भी नहीं देता। दोस्तों ये है नया और ये है पुराना। ये एसी फिल्टर बाद में लगा देते हैं इसमें।
सो दोस्तों इसमें भी ऑयल चेंज करना है और इसका कवर है ऑयल को घुमाएगा। सो दोस्तों इसमें अभी कवर खोलना पड़ेगा, उसके बाद इंजन ऑयल का कॉक दिखेगा। इसको कवर खोल देते हैं पहले। वो जोएगा इनका ना, मजबूत देता है। लोखंड का पत्रा पैसा गुम हो गया बोला तो मुझे हंसी आ गई। क्या हुआ? कहते कहाँ किधर क्या उनको याद नहीं आता है। कहाँ है कि नहीं है ना इधर। अच्छा 17 है, बॉक्स बना होगा, फिर होगा बॉक्स बना। तो दोस्तों ये 17 का बॉक्स बना लगता है इसमें। यही है ना यार, चेम्बर यही है ना। यही होगा जो इंजन के नीचे रहेगा, वही होगा। क्या यार ये नहीं निकल रहा है। तो दोस्तों ऑयल निकाल दिया है। ऑयल की कंडीशन बहुत खराब है, ये देख सकते हैं बहुत ही जला हुआ है। पेट्रोल गाड़ी है फिर भी देखो डीजल गाड़ी जैसा ऑयल है। सो दोस्तों इसका ऑयल फिल्टर यहाँ पे है, इस जगह पे आता है इसमें दिखाते हैं वो रहा। तो दोस्तों इसके है ब्रेक पैड, TVS के हैं। तो दोस्तों अभी ये डिश आएगा तभी काम चालू होगा इसका। प्लेट में दिया है वो, तब तक जनरल सर्विस करना है वो कर देंगे। तो दोस्तों इसका ऑयल फिल्टर यहाँ पे कोने में दिया हुआ नीचे। थोड़ा खोलना डिफ़िकल्ट है इसमें, खुल तो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा डिफ़िकल्ट है जगह। ये देख सकते हैं छटक रहा है, छटकेगा अंदर बिठाना पड़ेगा। यूनिवर्सल ले ले, घूम रहा है छटक गया, खुल रहा है पर छटक गया। वो पाना क्रॉस लग रहा है ना, इसके लिए खुल रहा है ना, खुल गया, फट भी गया, फट गया, खुला नहीं, खुल गया। सो दोस्तों खुल गया। टगरा ऑयल फिल्टर में ऑयल होता है वो गिर रहा है यहाँ से। हेडलाइट और वो लेके आता है। ये है ऑयल फिल्टर जीप कंपास का, पेट्रोल वर्जन का। तो दोस्तों इसमें अभी एयर फिल्टर लगा देते हैं नया वाला। इस साइड से बाहर। तो दोस्तों इसमें स्क्रू ही है, स्क्रू दिया हुआ है।
वो अभी फिट कर देंगे। तो तब तक अभी भी एसी फिल्टर भी डाल देता हूँ मैं। ये है एसी फिल्टर। क्या चाहिए? नहीं ऐसा देखो पानी देख लो, पानी हो सकता है। तो दोस्तों इसमें स्क्रू है, ये है। पानी हो सकता है। छोटे छोटे 2 स्क्रू दिए हैं यहाँ पर। तो अभी इसको टाइट कर देते हैं और ग्लव बॉक्स लगा देते हैं। तो दोस्तों ये फिट कर दिया है, ये देख सकते हैं पूरा दोनों साइड से डिश आ गई कटिंग कर, ये देख सकते हैं कटिंग करके आ गए, फिटिंग कर दिया है। इसका ग्रीस अपने पास है नहीं, ग्रीस नहीं अपने पास है ना, इसके लिए थोड़ा। तो दोस्तों ये लगा दिया है, इस साइड पे लगा रहे हैं, लेफ्ट साइड का। ऑयल डाल दिया रवि? 3.5 डाला हूँ। गैस चेक किया। तो दोस्तों ऑयल फिल्टर लगा है यहाँ पे, ये देख सकते हैं दूसरा मिला है। ऑयल भी डाल दिया है। तो इसको पहिया लगा के गाड़ी स्टार्ट करेंगे। गाड़ी नीचे उतार देंगे, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अभी गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं, तो यहाँ बाद में लगा लेंगे। इसको पंपिंग कर लेंगे थोड़ा। स्टार्ट करो। तो दोस्तों अभी गाड़ी स्टार्ट कर दिया है, तो ऑयल फिल्टर चेक कर लेंगे, कहीं से लीकेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो देख लेंगे। और थोड़ा पैदल पंपिंग कर दिया है, देख सकते हैं। और अभी गाड़ी नीचे उतार के उसके बाद टेस्ट ट्रायल ले लेंगे, ट्रायल ले लेते हैं गाड़ी का। तो अभी पहिया लगा देते हैं, बाकी कुछ हो गया है सब कुछ, जनरल सर्विस भी हो गया है। तो अभी पहिया ही लगाना है, पहिया लगा के नीचे उतार देते हैं गाड़ी। एक काम तो करो ना। दोस्तों इसका अभी पहिया लगा देते हैं। हाँ और नीचे का कवर लगाना है। तो दोस्तों उसमें पहिए भी लग चुके हैं, अभी कूलन भी डाल दिया, वाइपर पानी वो भी डाल दिया, कूलन भी टॉकअप मतलब डाल दिया नया, चेंज कर दिया है रेड कलर का। तो इसका कवर, चलो पहले गाड़ी स्टार्ट करना है। गाड़ी स्टार्ट कर दूँ? तो दोस्तों अभी गाड़ी का टेस्ट ड्राइव ले लेंगे हम लोग, टेस्ट ड्राइव लेने के लिए जाएंगे अभी। तो गाड़ी चेक कर लेते हैं, आवाज़ नॉइस आ रहा था क्या है वो पहले चेक कर लेते हैं अच्छे से, उसके बाद देखते हैं, पहले टेस्ट ड्राइव ले लेते हैं, थोड़ा लंबा लेते हैं। तो दोस्तों गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है, हम लोग अभी राउंड मारने जा रहे हैं। चला जा रहा है
कौन कौन आएगा? सो दोस्तों गाड़ी ऑलरेडी चालू ही है, तो गाड़ी गैरेज से बाहर निकाल देते हैं हम लोग। सो दोस्तों अभी पीछे ले रहे हैं, गाड़ी बाहर निकाल देते हैं। सो दोस्तों अभी गाड़ी टेस्ट ड्राइव ले लेते हैं, थोड़ा लंबा चेक कर लेते हैं प्रॉपर अच्छे से। तो दोस्तों ये गाड़ी गई थी कंपनी में, कंपनी से वापस रिटर्न आई हमारे पास, तो हम लोगों ने इसको काम कर दिया। कंपनी में बजट ज़्यादा दिखा रहे थे, इसके लिए हमारे पास आई गाड़ी, तो हम लोगों ने ये कर दिया है काम। और ये तुम्हारा सीट बेल्ट क्या बज रहा है? क्यों? सो दोस्तों अभी ऑयल फिल्टर ऐसा थोड़ा चेक कर लेते हैं हम लोग। एक बार थोड़ा राउंड मारना तो देख लेते हैं। सो दोस्तों अभी वापस रिटर्न हम लोग जा रहे हैं गैरेज पे, थोड़ा लंबा घूम के आए हैं हम लोग। ऑटो जो स्टार्टिंग ट्रबल था वो भी चेक करना था, और तो कंपनी में करवाया था कस्टमर ने, फिर भी चेक करना था, तो अभी जा रहे हैं वापस गैरेज पे। सो दोस्तों हम लोग गैरेज पे आ चुके हैं, तो अभी टेस्ट टायर तो ले लिया है, कंप्लीट है चलने में, और ब्रेक भी सही है। ऑटो स्टार्ट भी अभी बंद नहीं हो रहा है, मतलब कंप्लीट है। पहले बंद हो जाता था बार बार, और अभी ऐसा नहीं हो रहा है, कंप्लीट ही है। तो बस ये वीडियो यही एंड करते हैं दोस्तों, ठीक है, बाय बाय।